السلام علیکم فرینڈس، آرٹسٹک مینٹور چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. میں ہوں آپ کا مینٹور جواہر جنید، اور آج جو میں کلاس آپ کو پڑھانے جا رہا ہوں وہ ہے پرسپیکٹیو ٹول کے بارے میں. پرسپیکٹیو ٹول یہ اس جگہ پہ موجود ہوتا ہے، جسٹ آپ کلک کریں گے تو یہ پرسپیکٹیو ٹول آپ کے سامنے آ جائے گا. پرسپیکٹیو ٹول کو کیسے یوٹیلائز کریں گے وہ آج میں 3-4 ایگزامپلس کے ساتھ آپ کو سمجھاؤں گا کہ کوئی بھی چیز بنانے کے لیے یا جو ہے نا کوئی باکس چیز بنانے کے لیے، کوئی بھی جو ہے گھر بنانے کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے جو ہے نا آپ پرسپیکٹیو ٹول کیسے یوز کرتے ہیں، کس طرح جو ہے نا شیپس آئیں گی. پرسپیکٹیو کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو دیر آر 3 ٹائپس آف پرسپیکٹیو، 3 ٹائپس کے پرسپیکٹیو ہوتے ہیں، جس میں جو ہے نا ایک ہوتا ہے 1 پوائنٹ پرسپیکٹیو، ایک ہوتا ہے 2 پوائنٹ پرسپیکٹیو، ایک ہوتا ہے 3 پوائنٹ پرسپیکٹیو. 1 پوائنٹ پرسپیکٹیو اس پرسپیکٹیو کو کہتے ہیں کہ مینس کہ اگر آپ روڈ کے سینٹر میں کھڑے ہو جائیں تو آپ کو جو ہے ایک جگہ ایسی نظر سامنے دیکھیں گے تو ایک جگہ ایسی نظر آ رہی ہوگی کہ جو ہے نا ایسا لگ رہا ہوگا کہ روڈ مرج کر رہی ہے. آپ اسکائی آسمان کی طرف دیکھیں تو اس میں آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ جو ہے نا سینٹر میں کھڑے ہوں گے تو آپ کو ایسا لگے گا آسمان جو ہے نا ایک جگہ پہ جا کے دور جا کے مل رہا ہے، لیکن ایسا کوئی پوسیبل نہیں ہے، لیکن ہمیں دیکھنے میں لگتا ہے. تو 2 پوائنٹ پرسپیکٹیو ایسے پرسپیکٹیو کو کہتے ہیں کہ جو ٹو چیزیں مینس کہ دو شیپس دکھا رہا ہوں، مینس اس طرح سے لیفٹ سائڈ والے بھی دکھا رہا ہو، رائٹ سائڈ والے کو بھی، اور جو ہے نا تھوڑا سا سائڈ پہ ہو جو ہے نا وہ دکھا رہا ہو. 3 پوائنٹ پرسپیکٹیو ایسے پرسپیکٹیو کو کہتے ہیں جو کہ مینس کہ 3 سائڈ ہم لوگ کو دکھا رہے ہیں. اس کا سمپل سی ڈیفینیشن ہے ان سب کی کہ آپ نے کس طرح کسی چیزوں کو یوٹیلائز کرنا ہے. تو ٹیٹوریل شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گا، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں. ویڈیو کے میری کوئی بھی ویڈیو ہوگی اس کی ویڈیو کے یہ اس طرح سبسکرائب کا بٹن آ رہا ہوگا، آپ جسٹ کلک کرنا ہے اس پہ تو سبسکرائب ہو جائے گا، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو میرے ہر ٹیٹوریل کی اپڈیٹ ملتی رہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو ہے نا میں آپ کو سارے سافٹ ویئر سکھاؤں اور سارے پروفیشنل سافٹ ویئر میں آپ کو مہارت دلاؤں، تو آپ کو چاہیے کہ جتنا ہو سکتا ہے مجھے سپورٹ کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں اس کو، جو آپ کے فرینڈس سیکھنا چاہتے ہیں ان سب کو جو ہے نا آپ بتائیں، اور آپ کو بہت جو ہے نا اس کے آپ اپنے ساتھ ساتھ اپنے فرینڈس کا بھی فائدہ کریں. تو جب آپ پرسپیکٹیو ٹول پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ شیپ آ جاتی ہے. اس پرسپیکٹیو ٹول پہ کلک کرتا ہوں میں، جسٹ یہ کلک کر لیتا ہوں تاکہ ہمارے پاس الگ سے آ جائے. دو چیزیں ہمارے پاس آتی ہیں، یہ جو آتی ہے یہ جو ہے نا سلیکشن، پرسپیکٹیو سلیکشن کے لیے، اور یہ پرسپیکٹیو گریڈ کے لیے یوز ہوتی ہے کوئی بھی کلک بنانے کے لیے. تو اس کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے وہ ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا. اس کے علاوہ یہ چیز آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس میں آپ کے یہ کیا چیز ہے، اس میں یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ کی جو سلیکشن ہے وہ اس طرف کی ہے. اگر آپ اس کو سلیکٹ کریں گے تو اورنج سلیکٹ ہو جائے گا، پھر اس کو آپ سلیکٹ کریں گے تو نیو گرین سلیکٹ ہو جائے گا. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر بلو کلر ہے تو ادھر گرین ہمارے پاس بلو کلر ہے، اور ادھر جب آپ کلک کرتے ہیں تو ادھر اورنج کلر ہے تو مینس کے یہ اورنج والی سائڈ ہمارے سامنے سلیکٹ ہوئی ہے، اور پھر جب آپ گرین والی کریں گے تو سمجھ لیں یہ والی سائڈ، نیچے والی سائڈ ہمارے سامنے جو گرین لائن نظر آ رہی ہے یہ ہمارے سامنے سلیکٹ ہوئی ہے. تو چلیں چلتے ہیں اپنے ٹیوٹوریل کی طرف. میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ کیسے جو ہے نا چیزیں بنانی ہیں آپ نے، اور کیسے اس کو پرسپیکٹیو ٹول کو یوز کرنا ہے. موسٹلی لوگ اسے تنگ آ کے اس کو بند کر دیتے ہیں، لیکن یہ بہت زیادہ مزے کا ٹول ہے. ہم لوگ اگر جو ہے نا اسے اگر ہم نے سمپل سی چیزیں بنائی ہیں اور اس کو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا پرسپیکٹیو میں آئے، تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ٹول ہے کہ آپ کو 3D میں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، یا کوئی بھی جو ہے آپ نے آپ کو جو ہے نا پیکیجنگ وغیرہ کی ڈیزائن لوگوں کو شو کروانے کے لیے کیسے لگے گی، تو اس کے لیے جو ہے نا یہ سب کچھ یوز ہوتا ہے. چلو جی میں آپ کو سکھانا شروع کرتا ہوں. سب سے پہلے میں کرتا ہوں ایک باکس لے لیتا ہوں، اور سب سے پہلے میں یہ اورنج والا ایریا سلیکٹ کر لیتا ہوں. سرچ کریں، یہ میں نے باکس لگا لیا اور اس کو میں کلر دے دیتا ہوں ڈارک بلو کلر.
यही बॉक्स में आगे इस तरह लगा लेता हूँ, इसको पकड़ के सेम लाइन पे कर देता हूँ। ये देखें आप, यूं ही चीज दूर जाती जा रही होगी तो वो छोटी होती जा रही होगी। ये देखें, इसकी नस्बत लाइन की नस्बत छोटा होता गया खुद ब खुद। इसको एडजस्टमेंट अगर हम करना चाहें तो हम एडजस्टमेंट कर सकते हैं। एक और चीज बना लेते हैं, इसको मूवमेंट कर लेते हैं लिटिल बिट। थोड़ा तो ऊपर कर देते हैं, आप डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पे भी इस पर काम कर सकते हैं। वो डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पे क्लिक किया और इसको सेट कर दिया जैसे आप सेट करना चाहें। तो ये चीज़ हमने बना ली। एक और मैं ऐसी लाइन ले लेता हूँ, इसको कॉपी ऑल्ट प्रेस करके कॉपी वॉल्यूम कर लेता हूँ और मैं इसको इसके एडजस्टमेंट कर देता हूँ। तो ये मैंने इससे नीचे कर दिया और ये ऑटोमेटिकली इससे हो गया, लेकिन इसको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से सेट कर दिया। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसको जो है ना कटिंग कर दी इसकी, इसको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से पकड़ के मुस्ता भी मैं सेट करना पाऊंगा कर सकता हूँ। फिर ये चीज़ मैंने इसको बना लिया। अब इसमें मैं चाह रहा हूँ कि यार मैं 2 पिलर्स बनाऊँ और एक जो है मैं कर्सर बनाऊँ। इसके लिए हम क्या करेंगे, पिलर्स के लिए फिर दोबारा मैं ये लूँगा और इसको मैं जो है ना दोबारा ब्लू कलर ले लेता हूँ और सिलेक्शन जो है मैं उसको इस तरह ब्लू कलर कर लेता हूँ। तो ये जब आप लगाएंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगी आपके पास, फिर जब ये लगाएंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगी आपके पास। तो जब आप इसको इस तरह करेंगे तो ये ऑप्शन आपके पास आ जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं कितना मजे से इसमें जो है ना शेप्स बना ली। और अगर आप इसको किसी चीज़ें अप्लाई करना चाहें वो भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, क्योंकि अगर आप चाह रहे हैं कि यार इस जगह पे खिड़की बनानी है तो वो भी आप बना सकते हैं। वाइट कलर में से कर लेता हूँ और ये चीज़ सिलेक्शन करके व्हाइट कलर हो गया। ओके, व्हाइट कलर हो गया। तो इसको मैं इसको फिर पकड़ के 2 पे कर देता हूँ। ओके, तो अगर मैं जूम करना चाहूँ तो जूम करके भी देख सकता हूँ कि यार ये कितने पे है, इसको भी 2 पे सिलेक्ट कर लेते हैं। ओके, ये चीज़ बन गई हमारे सामने। तो हम ऊपर से इसको टैकल करेंगे। तो ये देखें कितना ज़बरदस्त इफेक्ट मेरे सामने मैंने बना दिया आपके सामने। तो थोड़ा सा अपन जो है इसको जीनो सेट कर लेता हूँ डायरेक्ट पेंसिल टूल से। डबल क्लिक किया जाए सेंटर पॉइंट पे और इसको मेन पॉइंट पे ले आए। डबल क्लिक किया और मेन पॉइंट पे ले आए। ओके, ये हो गया हमारे पास। फिर मैं दोबारा इस पर आता हूँ, इसको मैं फिर ब्लू कर देता हूँ और इसको इस बार फुल ब्लू कर देता हूँ। ओके, इसको इस बार इस जगह पर फुल ब्लू कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इतनी जबरदस्त शेप हमारे सामने आ गई है। अब हम क्या करेंगे, ग्रिड को हाइड करने के लिए हमारे पास 2 ऑप्शन है कि हम कंट्रोल, हमारे पास 2 ऑप्शन है, कंट्रोल शिफ्ट और आई भी दबा सकते हैं।
अदरवाइज हम चाहें तो कंट्रोल जी में करता हूँ, फिर दोबारा ग्रिड पे क्लिक करता हूँ, तो जो हम चाहें तो इसको मैं दोबारा लगा लेता हूँ लाइन को। जैसा कि हम देख सकते हैं ये मेन पे भी एक छोटी सी लाइन लगनी चाहिए, तो इसको भी छोटी सी लाइन लगा लेते हैं ताकि पता लगे कि यार इसी जगह। तो ये चीज़ यहाँ हम लोग ने ग्रिड को 32 को अपने सेलेक्ट करना है और जस्ट इधर कैंसिल कर देना है। जस्ट इधर कैंसिल करेंगे तो ये आपके सामने ये चीज़ बन के आ जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कितनी आसानी से आप कोई भी चीज़ आराम से बना सकते हैं। इसको मैं साइड पर कर लेता हूँ, तो फिर एक और मैं परस्पेक्टिव दोबारा इसके सिलेक्शन करता हूँ, तो एक और एग्जांपल शेप की मैं दूंगा, फिर उसके बाद टेक्स्ट की मैं आपको दिखाऊंगा कि टेक्स्ट में परस्पेक्टिव अप्लाई करने के लिए तो आप क्या कर सकते हैं, वो चीज़ भी आपको सिखाऊँगा। तो अभी जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ वो भी मैं कुछ चीज़ बना रहा हूँ, इस करो ये एरिया में चेक कर लूँगा और इसको भी चेंज चेंज बना लूँगा। मैंने क्या करना है यार, इधर मैंने डोर बनाना है, डोर मैंने बनाना है, ये कलर वाइट हो गया आपका, तो इस तरह से चेंज कलर किया, साइड पर सिलेक्शन की, वाइट वाइट कलर सेलेक्ट किया, फिर डोर पे आए, फिर इस पर आए रेक्टेंगल टूल पे, हमारा ये एरिया सेलेक्ट है, तो हम लोगों ने जस्ट डोर बना लेना है, तो ये हमारे पास डोर बन गया। ओके अब क्या हम करना चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि यार हम दिखाना चाह रहे हैं कि लाइट इस तरफ से आ रही है, इसके राइट साइड से लाइट पड़ी है, तो जो राइट साइड से पड़ी होगी उसका मतलब कि इसका इंटेंसिटी ऑफ लाइट कम होगी, अगर इंटेंसिटी ऑफ लाइट कम होगी तो कलर लाइट कलर का होगा, अगर इस तरह भी करना चाहें वो भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप इधर से भी इसको कर सकते हैं, नीचे इधर लाइट पड़ी है तो ये कलर आ रहा है, हर चाह रहा हो गया इसके नीचे भी मैं एक वॉल बना लूँ सेम टू सेम कलर की। सेलेक्ट कर लिया, साइड पोर्शन सेलेक्ट किया और ये वॉल बना ली। ओके जी ये वॉल बन गई और इसको मैं सेम कलर ये वाला दे देता हूँ, तो ये हमारे पास ये चीज़ आ गई। तो आप देख सकते हैं कितनी मजे का चीज़ हमारे सामने आ गई है। अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ क्या, मैं थोड़ी आर्च बनाऊँ। आर्च बनाने के लिए आपके पास दो चीज़ों से आप आर्च बना सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग सीएस करते हैं, तो उस हिसाब से मैं आपको सिखाता हूँ कि आपको उन्हें आर्च कैसे बनानी है। सबसे पहले मैं अपना पर्सपेक्टिव टूल ख़त्म करता हूँ ताकि मैं आर्च बना लूँ पहले। ओके तो फर्स्ट ट्रेंगल मैंने बना लिया, जिसको मैं क्लिक करूँगा और ये चीज़ आ जाएगी, और अब मैं इतना इसको क्रॉप करना चाह रहा हूँ, और मेरी ऑप्शन है कि मैं इसको डायरेक्ट कर सिलेक्शन करके डिलीट कर दूँ या दूसरी तरह कर लूँ। मैं डायरेक्ट सिलेक्शन करके डिलीट करना चाह रहा था, मैंने डायरेक्ट सिलेक्शन करके इसको डिलीट कर दिया और इसको मैं लाइट ब्लू कलर देना चाह रहा हूँ। फिर मैं दोबारा अपना परस्पेक्टिव टूल पे जाऊंगा और परस्पेक्टिव टूल क्लिक कर लूँगा। अब मैं चाह रहा हूँ कि यार ये इस तरफ आ जाए, तो उसके लिए क्या होगा, आपने जस्ट सेलेक्ट करना परस्पेक्टिव टूल और इसको पकड़ के ये इस जगह पे ले आएगा।
ये देखो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसने इसको इस जगह पर शूट कर दिया। ऑल कैप करके मैं इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ, ऑल कैप करके एक और कॉपी ले लेता हूँ, क्योंकि जितनी दूर चीज जाती जाएगी उतनी छोटी होती जाएगी। ऑल कैप करके एक और कॉपी ले लिया, ऑल कैप करके एक और कॉपी ले लिया, ऑल कैप करके। मैंने उसके बाद मैं चाह रहा हूँ कि यार इस ये जो दीवार है इस तरफ भी डोर के थोड़े इस तरफ आए, ताकि जो है ना रियलिटी महसूस हो। जस्ट मैं इसी साइड क्लिक करूँगा और इसको जो है ना इतना सा दे दूँगा। तो ये देखें, ये चीज़ बिल्कुल रियलिटी बन गई। तो इस तरह करके आप चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ें मैंने आपको बना के दिखाई कि आप जो है ना किसी भी तरह किसी भी चीज़ को आराम से कैसे कर सकते हैं, कैसे इसका वो पर्सपेक्टिव ले सकते हैं, किस तरह चीज़ों को कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट, अगर आप पर्सपेक्टिव टूल यूज़ किए बगैर कोई चीज़ बनाना चाहते हैं, उसको भी बाद में आप जाके पर्सपेक्टिव में कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगा। कंट्रोल शिफ्ट आई दबाता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट आई, और इसको हाइड कर लेता हूँ, इसको मैं साइड पर ले जाता हूँ। फर्स्ट रेंज मैं जो है ना इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। ब्रश टूल पे जाऊँगा, सबसे पहले एक रेक्टेंगल लगा लूँगा और ब्रश टूल को सेलेक्ट कर लूँगा, तो ये हमारे पास सेक्शन आ जाएगी। और इसको मैं कलर दे देता हूँ, ये कलर दे देता हूँ, थोड़ा सा डार्क कलर दे देता हूँ, और इसी की सेम कॉपी में निकाल लेता हूँ। और इसको मैं पर्सपेक्टिव में लेके जाना चाह रहा हूँ, तो मैं इसकी पर्सपेक्टिव में जस्ट क्लिक करूँगा, ये पर्सपेक्टिव आ जाएगा। और मैं अपनी शेप को सिलेक्ट करूँगा, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया अपनी शेप को, और जो है सिलेक्शन टूल पे सिलेक्ट किया, ये एरिया सिलेक्ट है, तो इसको पकड़ के इधर ला के इसने रख दिया। तो ये आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत मज़ेदार सा इफेक्ट हमारे सामने जनरेट किया है। ये देखेंगे, इसको अगर मैं चाहूँ तो अपनी शेप को ऊपर नीचे कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ, जस्ट मैंने शेप को सिलेक्ट कर लिया, उसका डबल क्लिक किया और इसको ऐसे पॉइंट पे जाके लग दिया। तो यही, अगर दूसरा भी मैं चाह रहा हूँ कि यार इस तरफ आ जाए, तो दूसरे को सिलेक्ट करके एरिया मैं सेलेक्ट करूँगा। पहले मैंने दूसरे को सिलेक्ट किया, एरिया को मैं ये कर लेता हूँ और इसको पकड़ के इस जगह पर ले आता हूँ। थोड़ा बड़ा हो गया, मैं कोई मसला नहीं है, बाद में सेट हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं कि इसने 2 पॉइंट पर्सपेक्टिव हमारे सामने लगा दिया। तो ये देखें, इसके किसी भी चीज़ को आप जो है ना पर्सपेक्टिवली उसको ड्रॉ कर सकते हैं, और आराम से आप जो है ना चीज़ों को मज़ेदार तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट आई दबा दिया मैंने और इसको पकड़ के साइड पर ले जाता हूँ। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि टेक्स्ट पे आपने पर्सपेक्टिव टूल कैसे अप्लाई करना है। और पहले मैं एक टेक्स्ट टेक लेता हूँ, आर्टिस्टिक अलग लिख लेता हूँ, आर्टिस्टिक मैंने लिख लिया। उसके बाद मेंटर, आर्टिस्टिक मेंटर मैंने लिख दिया। इसको मैं चाह रहा हूँ कि यार ये सेम टू सेम इफेक्ट आ जाए। सबसे पहले मैं चाहता हूँ इसको एरियल कर लो, मैंने इसका फोन चेंज किया और इसको एरियल बोल्ड कर लिया। जब ये एरियल बोल्ड हो गया तो इसको मैं चाह रहा हूँ कि क्रिएट आउटलाइन कर लूँ। क्रिएट आउटलाइन मैंने कर लिया, इसको ग्रुप कर लिया, इसको ग्रुप कर लिया। ओके जी, अब मैं पर्सपेक्टिव टूल पे जाऊँगा, पर्सपेक्टिव पे सिलेक्ट किया, मैं डोर को चाह रहा हूँ कि यार इस तरफ लेके आए, इस तरफ आ गया और सिलेक्शन की इसको मैंने, और इसको पकड़ के
जगह पे ला कर रख दिया। इसको मैं थोड़ा बड़ा भी कर सकता हूँ, इसको थोड़ा बड़ा कर दिया। नेक्स्ट मैं आर्टिस्टिक को चाह रहा हूँ कि यार इस तरफ आ जाए, तो उसके लिए मैं जस्ट इसको सिलेक्ट करूँगा। इसको पहले अपने एरिया सब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करूँगा और साइड पे कर दूँगा। और ये हमारे सामने परस्पेक्टिव आ गया आर्टिस्टिक का। आर्टिस्टिक को अगर मैं थोड़ा बड़ा करना चाहूँ तो ये देखें, ये देखिए टेक्स्ट का भी परस्पेक्टिव देने के लिए आप आराम से इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये भी हमारी क्लास, मैंने तीन चार एग्जांपल्स देख के आपको समझाया कि आपने परस्पेक्टिव टूल कैसे कैसे अप्लाई करना है और किस तरह आपके लिए आसानी हो सकती है किसी भी चीज़ को अप्लाई करने का परस्पेक्टिव। तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इंशाल्लाह सिखाऊंगा, ईद आ रही है इसके बाद इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट क्लास लूँगा और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा कि परस्पेक्टिव टूल जो है आप आपकी कोई भी प्रोडक्ट है उस पर आकर उसकी जो आपने फ्रंट लेआउट डिज़ाइन किया उसको आप परस्पेक्टिव में कैसे दिखा सकते हैं क्लाइंट्स को, तो वो चीज़ आपको सिखाऊंगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें हमारे चैनल को, ताकि आपको हमारे हर ट्यूटोरियल की अपडेट मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ, जवाब भी उसको इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।